वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों आज हम ऐसी सिरप के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, जो आपके लिए बेहद फ़ायदेमंद और उपयोगी होने वाली है। फ्रेंड्स, आपके घर में या आपको या किसी को भी काफ़ी टाइम से कफ़ कोल्ड वाली प्रॉब्लम है, तो आज हम लेके आए हैं ऐसी प्रॉब्लम से दूर हटने के लिए कफ़ एंड कोल्ड वाली सिरप, जिसका नाम है मैकबेरी। फ्रेंड्स, ये जो सिरप है मैकबेरी कफ़ एंड कोल्ड फार्मूला से बना हुआ शुगर फ्री सिरप है फ्रेंड्स ये, और काफ़ी फ़ायदेमंद होने वाली है। इस वीडियो में आपको बेहद जानकारी मिलने वाली है, इस वीडियो को पूरा देखें। फ्रेंड्स, हम बात करते हैं मैकबेरी सिरप की, बात करते हैं हम इसके पैकेज की। तो ये 100 ml और 50 ml दोनों में आता है फ्रेंड्स। सबसे बड़ी बात ये शुगर फ्री है। अगर आपके घर में किसी कोई ऐसा पेशेंट है जो शुगर से पीड़ित है, तो उसके लिए भी हम ये सिरप ला सकते हैं फ्रेंड्स। कफ़ एंड कोल्ड फार्मूला से बना ये सिरप, इसके कंटेनमेंट की बात करते हैं फ्रेंड्स हम। इसमें जो पहला कंटेनमेंट मिलाया गया है वो है डेक्सो मेथोप्रोपिन हाइड्रोब्रोमाइड्स। ये फ्रेंड्स, ये जो पहला फार्मूला होता है ये खांसी मंदक होता है, और जो गले में ऐंठन होती है उसको दूर करता है फ्रेंड्स। सेकेंडली हम बात करते हैं एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड। ये जो फार्मूला होता है फ्रेंड्स, ये म्यूकोलास्टिक होता है। फेफड़ों में जमा हुआ बलगम को ये दूर हटाता है। और थर्ड इसमें जो फार्मूला दिया है वो है क्लोरोफिरीमाइन मैलेट। ये फ्रेंड्स एंटी हिस्टामिक होता है, जो एलर्जी युक्त खांसी होती है उसको दूर हटाता है फ्रेंड्स। फोर्थ जो इसमें फार्मूला है फिनिलेप्रिफिन हाइड्रोक्लोराइड। ये फ्रेंड्स, जैसे कि इसमें लिखा हुआ है, नोजल डिकंजस्टेड होता है और ये बंद नाक को खोलता है फ्रेंड्स, और हमारे जो नाक होती है उसमें जो एलर्जी होती है उसको दूर हटाता है फ्रेंड्स। और फिफ्थ एंड लास्ट फार्मूला है मेंथोल। ये हमारे गले में जो खराश होती है फ्रेंड्स खांसी के बाद, उसको दूर करता है। इसका जो कंटेनमेंट दिया है वो भी बहुत ही बेहतरीन तरीके से मिलाया गया। इसमें जो पहला कंटेन होता है डेक्सोमेथोप्रोपिन हाइड्रोब्रोमाइड, ये 10 mg। सेकेंड एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड, ये 15 mg है फ्रेंड्स। और थर्ड क्लोरोफ्रीमैन मैलेट, ये 2 mg होता है। और फिफ्थ फेनलिफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड, ये 5 mg होता है। और इसमें मेंथोल की जो मात्रा होती है 1.5 mg होता है। इसमें डोजेस भी दिया है फ्रेंड्स, किस व्यक्ति को कितना डोज लेना चाहिए, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट्स होता है फ्रेंड्स। बात करते हैं हम एक एडल्ट पर्सन की। तो इसको एक जो व्यक्ति होता है, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, उसको 10 ml हम सुबह शाम डोज में दे सकते हैं फ्रेंड्स। और अबव टू 6 to 12 ईयर्स के लिए इसमें हम फ्रेंड 5 ml सुबह शाम 2 टाइम दे सकते हैं। और 5 ईयर से जो 3 to 4 ईयर के चिल्ड्रन होते हैं उनको हम आधा चम्मच दिन में 3 बार पिला सकते हैं फ्रेंड्स। बेहतरीन फार्मूला से बना हुआ ये सिरप है फ्रेंड्स, जो बेहद फ़ायदेमंद होता है, हमारी पुरानी से पुरानी खांसी को भी दूर हटाता है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, ये मैकॉइड्स कंपनी द्वारा बनाया हुआ सिरप है, शुगर फ्री है टोटली। और इसकी प्राइस की बात करें तो हम ये 99 रुपीज़ का आता है फ्रेंड्स। ईज़िली मेडिकल्स पे हमें
अवेलेबल हो जाता है फ्रेंड्स। तो आज की वीडियो में फ्रेंड्स हमने मैकबरी सिरप के बारे में जाना, इसके डोज के बारे में जाना, स्वास्थ्य से संबंधित सभी जानकारी आपको मिलती रहे, इसके लिए आप फ्रेंड्स मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और सब्सक्राइब इसलिए करें ताकि आपको आने वाली जो वीडियोज़ हैं उनकी नॉलेज आपको प्रॉपर्ली मिलती रहे। थैंक यू फ्रेंड्स।